बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सादिया मुमताज़ और आप देख रहे हैं गायनी टॉक्स। आज मैं बात करने वाली हूं अपनी वीडियो में सर्दियों की एक ख़ास सौगात जो कि है नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी। हम आजकल के मौसम में जिससे कोई भी महफूज नहीं है, चाहे वो बच्चे हैं, चाहे बूढ़े हैं, जवान हैं, मर्द हैं, ख़वातीन हैं, बुज़ुर्ग हैं, सबको थ्रू आउट इस सीज़न में कम अज़ कम एक दफ़ा तो इस प्रॉब्लम से फेस करना ही पड़ा है। अब डिपेंड ये करता है कि जिनकी तो इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, उनको 3 से 4 दिन में होकर ये ऑटोमेटिकली सेटल हो जाता है। लेकिन जिनकी क़ुव्वत मुदाफ़अत या इम्यूनिटी बहुत लो है, उनको कई दफ़ा हफ़्ता लग जाता है, हफ़्ते से 10 दिन लग जाते हैं, यहाँ तक कि 2 हफ़्ते भी गुज़र जाते हैं, लेकिन उनकी सिचुएशन जो है वो नॉर्मलाइज़ नहीं होती। अपनी आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रही हूँ कि स्पेशली जब प्रेग्नेंट ख़वातीन को ये प्रॉब्लम होती है, तो उसमें कौन-सी सिचुएशन क्रिएट होती है या किस तरह से उनको इससे डील करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं उनको ये कहूँगी कि आप कभी भी फ्लू को, खाँसी को जो है अपने कोर्स पे नहीं छोड़ें, क्योंकि प्रेगनेंसी में ऑलरेडी इम्यूनिटी जो है वो काफ़ी लो हुई होती है। अगर आप इसको मज़ीद नेचर पे छोड़ेंगे तो एक तो आपकी इम्यूनिटी और लो हो जाएगी। दूसरा, प्रेगनेंसी में जो खांसी शुरू होती है वो थ्रू आउट रहती है, वो बहुत आराम से नहीं जाती, वो थ्रू आउट चलती रहती है। और आई एम श्योर कि मेरी जो वीडियो ख़वातीन देख रही हैं और जिनको खांसी का प्रॉब्लम है, वो डेफिनेटली इस बात को वाउच करेंगी कि उनके साथ यही प्रॉब्लम चल रहा है। मुझे बहुत से कमेंट्स रिसीव हो रहे थे कि जी आप फ्लू और खांसी पे वीडियो बनाएं। इन कमेंट्स को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाई है। अब ये स्टार्ट कैसे होता है कि आपको पहले तो छींकें आती हैं, फिर रनिंग नोज़, नाक से पानी आता है, आँखों से पानी आता है, गले में इरिटेशन होती है, जनरलाइज़्ड आपके बॉडी में दर्द शुरू हो जाती है, फ़ीवर शुरू हो जाता है, हेडेक शुरू हो जाता है। इन सब से बचने के लिए या अगर आपको ये हो जाता है, तो इन सब से बचने के लिए आपने क्या करना है? 1-2 दिन आप ज़रूर दे सकते हैं कि आप अपने घर में मौजूद, किचन में मौजूद चीज़ों से इन पे वो कर सकते हैं यूटिलाइज़, लेकिन अगर 1-2 दिन में आप ठीक नहीं होती, देन यू मस्ट हैव टू कंसल्ट द डॉक्टर या जो भी मेडिकेशन है। अब आपने करना क्या है, अगर आपको फ्लू स्टार्ट हो रहा है तो मुलट्ठी है, आप मुलट्ठी यूज़ कर सकती हैं, मुलट्ठी के लोजेंजेस मिलते हैं, स्वीट्स मिलती हैं, आप उसको इस्तेमाल करें। यखनी इस्तेमाल करें मुर्ग की या गोश्त की। दाल का सूप ले सकती हैं, चनों का शोरबा लें, पायों का शोरबा लें। डेली आपने 2 अंडे लेने हैं, वो तो डेफ़िनेटली आपने लेने ही लेने हैं। मुझसे अक्सर ये बहुत क्वेश्चन किया जा रहा है कि जी प्रेगनेंसी में अंडे मना है। प्लीज़, प्रेगनेंसी में कोई अंडे, किसी किस्म के अंडे मना नहीं है। प्लीज़ आप अंडे ज़रूर लें। आप शहद लें। उसके अलावा जो है आपका जो विटामिन सी की टैबलेट्स होती हैं, आप विटामिन सी की टैबलेट ज़रूर इस्तेमाल करें। अपना विटामिन डी का जो आपके शॉट्स हैं, अगर आपने नहीं लिए, मंथली एक शॉट दिया जाता है, और स्पेशली इस फ्लू के सीज़न में आप विटामिन डी जो है वो आपने बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। इन सब चीज़ों के लेते हुए भी अगर आपको लगता है कि 1-2 दिन के अंदर आपकी नहीं ठीक हो रही, ड्यूरिंग दैट आप स्टीम ले सकते हैं। स्टीम लेते हुए गर्म पानी में कोशिश करें या तो विक्स डाल लें या फिर पेपरमिंट ऑयल के 2 से 3 ड्रॉप्स डाल लें। उससे जो फ्यूम्स आएँगे, अगर जब आप उसको इन्हेल करेंगे तो उससे आपकी इंटरनल जो है वो जो पैसेजेज़ हैं, रेस्पिरेटरी पैसेजेज़ हैं, वो काफ़ी हद तक खुल जाएँगे। ये सब करने के बावजूद आपको कोई आराम नहीं आ रहा, पैनाडोल की 2 टैबलेट्स लीजिए बुखार के लिए, एंटीहिस्टामिन लें, यानी कोई किसी भी किस्म की एंटी एलर्जी, ऑल दे आर सेफ। कफ सिरप ले सकते हैं आप, कफ सिरप भी प्रेगनेंसी में सेफ होता है। सिर्फ ये सारा कुछ आपने 2 से 3 दिन देखना है। इससे ज़्यादा अगर आपका ठीक नहीं हो रहा, तो यू मस्ट हैव टू कंसल्ट अ डॉक्टर। अपने डॉक्टर के पास जाइए, हम डिपेंडिंग अपॉन योर सिचुएशन आपको एक एंटीबायोटिक स्टार्ट करेंगे, ताकि और 7 डेज़ की वो एंटीबायोटिक है जो आपने प्रिस्क्राइब्ड डोज़ के अकॉर्डिंग ही लेनी है। अगर आप अपनी डोज़ेज में खुद से उसको टाइट्रेट करते हैं, तो वो फिर आप खुद अपना नुकसान करते हैं। दवाई को जब तक अपनी डोज़ेज के हिसाब से ना लिया जाए, उसका प्रॉपर इफेक्ट नहीं होता। एंड आई रियली प्रेशराइज ऑन दिस थिंग कि जो डोजेज आपको डॉक्टर लिख कर देती है, प्लीज़ आप उसको ज़रूर इस्तेमाल करें। इन द एंड फिर कई दफ़ा यही होता है कि बुखार भी ठीक हो जाता है, फ्लू भी ठीक हो जाता है, लेकिन एक परसिस्टेंट खांसी बहुत ज़्यादा रहती है, जो कि कई दफ़ा बलगम वाली और कई दफ़ा खुश्क खांसी होती है।
उसके लिए मैं आपको देने जा रही हूँ एक बहुत ही मिराकुलस मैजिकल जो है वो रेसिपी देने जा रही हूँ कि ये बहुत इजी है, आप अपने आराम से इसको घर में बना सकते हैं। बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक ये जो पाउडर है जो मैं बताने जा रही हूँ वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, एंड आई एम श्योर आपको इससे बहुत ज़्यादा अफाका होने वाला है। इसमें आपने क्या करना है कि सौंफ, बादाम और शक्कर, इन सबको आपने हम वज़न लेना है। फॉर एग्जाम्पल, एक आपका पास कप है, मेजरिंग कप है, उसी कप में सौंफ लेनी है, बादाम और शक्कर। 2 चम्मच देसी घी को बहुत अच्छी तरह से गर्म करें, उसमें सौंफ को थोड़ा सा रोस्ट करें। रोस्ट करने के बाद आपने बादाम क्रश करने हैं, मेक श्योर उसको ग्राइंड नहीं करना आपने, आपने उनको क्रश करना है, उसमें डाल दें। फिर उसी तरह जो हम वज़न शक्कर है उसको भी आपने उसी में ऐड कर देना है, और इन सबको आपस में जो है मिक्स करके आपने ऑलमोस्ट 30 टू 40 सेकंड से ज़्यादा रोस्ट नहीं करना। आपका मैजिकल कफ रिलीविंग पाउडर तैयार है। अब आप इसको दिन में 6 दफ़ा लें, आप इसको दिन में 7 दफ़ा लें, दिन में 20 दफ़ा लें, जितनी दफ़ा भी आप लेंगे इससे आपको अफ़ाका होगा, एंड आई एम श्योर कि 2 से 3 दिन में आपकी जो नॉन गोइंग खांसी है, जो कि किसी सूरत नहीं जा रही, किसी दवाई से नहीं जा रही, किसी टोटके से नहीं जा रही, इस पाउडर से आपकी खांसी जो है वो 3 से 4 दिनों में आहिस्ता-आहिस्ता हल्की होके बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इन द एंड मैं सिर्फ यही कहूँगी कि सर्दी के मौसम में प्लीज़ अपने आप को सर्दी से बचाएं, गर्म कपड़े पहनें, जब बाहर निकलें तो मास्क ज़रूर लगाएं, बिकॉज़ आजकल की जो एटमॉस्फेयर में जो हवा है वो भी बहुत इम्प्योरिफाइड है। अगर आप अपने मोबाइल पे प्योरिटी इंडेक्स देखें, एटमॉस्फेयर प्योरिटी इंडेक्स, तो वो बहुत अनहेल्दी शो करता है। इसका मतलब यही है कि जिस हवा में हम सांस ले रहे हैं वो हमारे अंदरूनी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, हमारी चेस्ट है, उसके लिए ठीक नहीं है। तो कहीं न कहीं वो इरिटेंट्स, वो बैक्टीरियाज़, वो जर्म्स जो हैं हमारी बॉडी में जाके सेटल डाउन हो जाते हैं, और जिस टाइम पे हमारी इम्यूनिटी कम होती है, वो हमें उस टाइम पे वो स्ट्राइक करते हैं और फिर ये इन्फेक्शन में तब्दील हो जाते हैं। अगर टाइमली आपकी इन्फेक्शन करेक्ट नहीं होती, चाहे वो चेस्ट इन्फेक्शन ही हो, तो डेफिनेटली क्योंकि आपके ब्लड में इन्फेक्शन होती है, यही इन्फेक्शन आपके बेबी में जाती है, आपके बेबी को भी इन्फेक्ट करती है। ड्यूरिंग काफ या ड्यूरिंग दिस इन्फेक्शन अगर आपका बच्चा पैदा होता है तो वो भी अपने साथ ये इन्फेक्शन लेके पैदा होता है, और उसकी पैदाइश के साथ ही उसके जो है ये इन्फेक्शंस और दवाइयाँ, एंटीबायोटिक, ये सब शुरू हो जाते हैं। सो आई विल एडवाइस कि प्लीज़ आपको अगर ये प्रॉब्लम शुरू होती है तो आपने इसको टाइमली अपने डॉक्टर के साथ डिस्कस करना है, ताकि आपकी डिलीवरी से पहले ये आपकी जो कफ है वो ठीक हो जाए। सेकेंडली, अगर आपका सी सेक्शन प्लान्ड है या ड्यू टू सम इमरजेंसी आप एंड अप होती हैं सी सेक्शन में, तो आफ्टर सी सेक्शन आपके लिए कफ जो है बहुत पेनफुल होगी, क्योंकि जब आपको खांसी आती है तो आपके स्टिचेस पे बहुत बुरा इफेक्ट होता है। कई पेशेंट्स अपने स्टिचेस भी जो है इस खांसी की वजह से खराब करके आ जाते हैं। सो प्लीज मेरी फिर से ये रिक्वेस्ट है कि टाइमली अपनी कफ को जरूर ट्रीट कराएं, ताकि डिलीवरी या सी सेक्शन से पहले आप हेल्दी हो, और कम से कम ये खांसी का प्रॉब्लम आपको ना हो, ताकि आपके स्टिचेस और आपके होने वाले बेबी पे इसका कोई बैड इफेक्ट ना हो। थैंक यू।